हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय व्लॉग। एंड जैसे कि मैं लास्ट टाइम मैंने अपनी बाइक की सर्विस की थी। तो उसमें एक चीज़ रह गई थी, मिस हो गई थी, जो कि थी हमारा एयर फिल्टर। तो मैंने बताया था आपको कि मैंने एयर फिल्टर लिया है, तो स्टॉक ही है वो, बट दैट्स नॉट ऑफ फ्रॉम द सर्विस सेंटर इटसेल्फ। तो मैंने ये जो एयर फिल्टर है ये मंगवाया, देख सकते हैं। ये है सीको एयर फिल्टर। ये यहाँ पे आप ब्रांडिंग आपको दिखाई दे रही होगी, तो देखिए सीको। तो मैं सीको का एयर फिल्टर मंगाया है इसका, और ये मेरे को पड़ा है अराउंड 177। और हमारा RS का जो ओरिजिनल आता है 240 रुपीज़ का आता है। तो जैसे कि हमारा एयर फिल्टर बार बार ख़राब होता है, तो मैंने इसीलिए ये दूसरा एयर फिल्टर मंगा के देखा कि हाँ ज़रूरी है स्टॉक मंगवाना, लेके आना बार बार और उसको चेंज करें। तो सब थोड़ा मैं चीपर वेरिएंट यूज़ कर रहा था। है वैसे ये सेम ही है, कोई फ़र्क नहीं है आपके इसमें, सारा का सारा सेम है, नॉट एट ऑल डिफरेंस, नॉट इवन अ सिंगल डिफरेंस इज देयर। तो ये बिल्कुल ही सेम है आपका एयर फिल्टर। ये था हमारे एयर अनबॉक्सिंग कर दी इसकी। ये ऐसे पैकेट में आता है, मैंने अमेज़ोन से मंगवाया, देख लीजिए। आप भी मंगवा सकते हैं, अगर आपको चाहिए तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा अपना एयर फिल्टर का, सीको का, तो आप वहाँ से मंगवा सकते हैं इसको। और सेकंड चीज़ मैंने आपसे डिस्कस की थी लास्ट टाइम कि बहुत ज़्यादा हमारा इंजन मतलब एयर फिल्टर ख़राब होता है। तो जैसे कि कंपनी रेकमेंड करती है हमें 20,000 के बाद चेंज करवाइए, बट हमारा 400 के बाद, 300 किलोमीटर्स के बाद ही हमारा बिल्कुल ही क्लॉग हो जाता है, ऑयल जैसा उसमें जल जाता है, और आप कार्स में देखते होंगे उसमें कुछ नहीं होता है इसमें। तो इसके लिए मैंने फिर एक प्रोडक्ट मंगवाया। चलिए देखते हैं क्या है ये। देखिए, ये मैंने अभी इसको ओपन किया, तो ये है हमारा प्रोडक्ट। इसके साथ आता है ये स्प्रे करने को। तो अगर आपको देखना है तो मैं थोड़ा सा पास से दिखा देता हूँ, तो आपको दिखाई देगा ये है इंजन डिग्रीसर, और कंपनी है वैक्सपॉल। ये बहुत ही अच्छा ब्रांड है। मैंने अराउंड 420 रुपीज़ का मंगवाया है। MRP भी 420 ही है, और मेरे को 420 का ही पड़ा है इसमें। देखिए अगर आपको दिखाई दे जाए तो ये थोड़ा सा आपको ठीक से दिखाई दे रहा है, बट ये 420 रुपीज़ का पड़ा। तो इसको एक्सपेरिमेंट करेंगे हम, जब हम नेक्स्ट टाइम इंजन खोलेंगे, मतलब अपना टैंक वगैरह खोलेंगे। तो ये पाइप होती है, ये इसके अंदर आपको फंसानी है, एंड देन इसका ढक्कन खोल के आपको इसको डालना है और स्प्रे कीजिए। तो आप अपनी ग्रीस जो होती है ना इसके अंदर, मतलब जो आपके ऑयल जैसे ही जम जाता है, जिसकी वजह से हमारा एयर फिल्टर में क्लॉग हो जाता है, ऑयली क्लॉग। तो इसी के लिए मैंने स्पेशली ये मंगवाया कि हम अपना इंजन कंपार्टमेंट को ही साफ़ कर लेते हैं अच्छे से, कि बार बार हमें एयर फिल्टर्स इतने लो इंटरवल के बाद चेंज ना करना पड़े। चलो 20,000 कंपनी बोलती है, हम अराउंड 5,000 किलोमीटर्स के बाद कर ले, जैसे कि हम ऑयल फिल्टर्स चेंज करते हैं अपने। तो इतना टाइम गैप भी हमें मिल जाए तो बहुत ही अच्छा होगा। तो आशा करते हैं आपको ये मेरा ब्लॉग अच्छा लगा होगा, एंड आप सब्सक्राइब कर दीजिए मेरे चैनल को, एंड बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए, उसकी वजह से आपको मेरी नए वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलते जाएंगे। एंड बाकी आपको अच्छी लगी तो लाइक कर सकते हैं आप, एंड आपको लगता है कि हाँ ज़्यादा अच्छी है तो आप दूसरी जगह स्प्रेड करने के लिए शेयर कर सकते हैं मेरी वीडियोज़ को। चलिए फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में, बाय।